हेलो चोपड़ा जी, आपके लिए बहुत बेहतरीन लव शायरी का वीडियो लाया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा चोपड़ा जी। तो चलिए इस शायरी को स्टार्ट करते हैं। ये प्यार करने वाले मरते नहीं मार दिए जाते हैं। चोपड़ा जी, प्यार करने वाले मरते नहीं मार दिए जाते हैं। हिंदू कहते हैं मार दो इन्हें, मुस्लिम कहते हैं दफना दो इन्हें, मुस्लिम कहते हैं दफना दो इन्हें। पर कोई क्यों नहीं ये कहता कि मिला दो इन्हें, पर कोई क्यों नहीं ये कहता मिला दो इन्हें।